His son is also official. We have a Federation of Motorsports Club of India. We have officials to keep an eye over us that we follow all the rules and regulations. One of them is the chief steward, the super senior. Hello. He's Manish Chakravarti from the Federation. Hello. Manoj Bhaiya. Yeah. And this is Manoj Bhaiya. He's the steward there. He goes to every vehicle. They fit the fine. For the so how many vehicles are there? So there are 17 vehicles as of now. He's here. And from all different parts of the country? Yeah, they're all different parts of the country. Which states are participating in representation from what? See, we have Rajasthan also here, we have Madhya Pradesh, we have majority from Delhi, Punjab. So we have a team from Haryana, we have a team from Sikkim also, we have team from West Bengal, we have teams from Chennai, say we have Bangalore. UP also. People from MP also. Yeah, people from MP also are here. Almost we are covering almost. Uttarakhand. Yes. Uttarakhand is also here. So almost all parts of India. Surrounding India is all. So welcome to Kupwara. And I can assure you it is the most beautiful district of India. Indeed. And unexplored. You are going to one of the valleys actually. Likewise, we have almost four different valleys which are there. So you can also subsequently plan all these valleys. There are many places which are unexplored. I don't know how much time they have, but we have different pristine forests also to be visited. We have white forest, we have Vidikoot, all these areas. So I wish you good luck when you visit. Thank you. Visit to Keran, right? Yeah. Keran is going to be mixed both off-road and on-road, both of them. last part is going to be like 2-3 kilometers because the road will be reaching like in this year. So planning to go to Bangalore also? No, we'll be finishing up in Keran, we'll be regrouping there, we'll be restarting. And we'll be finishing the valley in Srinagar. Okay, so from Keran, we'll go back to this way. Yeah. You're happy that you're here? सर आज जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से बहुत सारे इनिशिएटिव्स दिए जा रहे हैं बॉर्डर टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, आज भी यहाँ पर इंडिया के अलग अलग इलाकों से अलग अलग स्टेट से टीमें आई हैं, तो सर आपके तरफ से क्या कहेंगे? देखिए, ऑटोज 365 और जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कुपवाड़ा और LBDDA टूरिज्म डिपार्टमेंट की तरफ से इस सीजन में काफ़ी सारे इवेंट्स जो है वो प्लान किए गए, उसमें से एक इवेंट जो ये हमारा है जिसमें रैली टू द वैली, एक जो बड़ी सी रैली जो है वो फोर व्हीलर्स की, जिसमें जिसकी शुरुआत जो है वो जम्मू रीजन से हुई है और वो कल्मिनेट जो है वो केरन में होने वाली है। तो इसके तहत देश के मुख्तलिफ इलाकों से, अलग अलग इलाकों से जो रैली पार्टिसिपेंट्स हैं वो सारे यहाँ पे पार्टिसिपेट हुए हैं। तकरीबन जो है वो 40 के आसपास पार्टिसिपेंट, 40-50 जो है उसमें पार्टिसिपेंट्स हुए हैं। और ये आज कुपवाड़ा से फ्लैग ऑफ होके केरन तक जाएंगे, जो हमारा एक बहुत ही फ्रंटलाइन और सुंदर इलाका है। डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा के लिए जो एक बहुत ही सुंदर डिस्ट्रिक्ट है, उसके टूरिज्म प्रोपोर्शन के लिए ऐसी रैलीज, एडवेंचर स्पोर्ट्स ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और कोशिश की जाएगी आने वाले दिनों में और किस प्रकार से ऐसी चीजों को प्रोत्साहन दिया जाए और ज्यादा से ज्यादा ऐसी एक्टिविटीज किए जाए। सर, एक ट्रेंड चला हुआ था, लोग ज्यादातर पहलगाम, गुलमर्ग जाते थे, तो जितने भी लोग सर इस वक्त आपको देख रहे हैं तो क्या कहेंगे, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से क्या मैसेज रहेगा? देखिए, कश्मीर बहुत सुंदर है, जो अलग अलग इलाके जो एक्सप्लोर हुए हैं, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जैसे कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में जो अनएक्सप्लोर्ड है, जहाँ पे ज्यादा फुटफॉल नहीं हुआ है। अगर मैं आंकड़ों के हिसाब से बात करूंगा तो हम सब लोगों को पता है कि पिछले 2 साल पहले जो टूरिस्ट फुटफॉल कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में था वो 40,000 के आसपास था। आज इस साल तक 3.25 लाख के आसपास लोग जो है वो ऑलरेडी कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में फुटफॉल आ चुका है। जाहिर सी बात है कि ज्यादा से ज्यादा नए एरियाज कश्मीर के कुपवाड़ा जैसे लोग चाहते हैं कि उसको एक्सप्लोर करें और उसका जो है वो उसका लुत्फ उठाएं। सर, आखिरी सवाल, जो हमारे अलग अलग टूरिस्ट डेस्टिनेशन है कुपवाड़ा में, वहाँ पर थोड़ी सी फैसिलिटीज की कमी लग रही है, हालांकि बहुत सारे इनिशिएटिव भी लिए गए हैं, डेवलपमेंट काम भी चल रहा है, तो आगे आने वाले दिनों में कुछ और प्रोजेक्ट्स लाइनअप में हैं? देखिए, टूरिज्म का एक साइकिल होता है, उसमें फैसिलिटीज और फुटफॉल ये अपने आप में डिपेंडेंशियल डिपेंड होता है। जब फुटफॉल बढ़ता रहता है तो ऑटोमेटिकली फैसिलिटीज बढ़ती रहती है। आप देखेंगे पिछले साल में काफी सारी मात्रा में हमारे पास होम स्टेज बढ़े, काफी सारे एरियाज में होटल्स का कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ। इतना ही नहीं तो स्पेशल इंडस्ट्रियल जोन्स जिसमें टूरिज्म के हवाले से क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर हम बना सकते हैं, ऐसे भी डिमार्केट हुए हैं। आई एम श्योर कि जितने ज्यादा फुटफॉल यहाँ पे बढ़ेगा, उतने ज्यादा जो है वो एक्टिविटीज बेस्ड, चाहे वो एडवेंचर रिलेटेड हो, चाहे वो फैसिलिटी रिलेटेड हो, ये सारे बढ़ेंगे। थैंक यू।